तो गाइस वहाँ पे देखो गिलहरी है। तो गाइस वहाँ पे स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। और मैं अभी बाहर आया तो पापा ने कहा कि देखो गिलहरी, तो मैंने सोचा मस्त सीन बनेगा, कंटेंट आएगा। गाइस वो देखो वो खा रही, अरे वो खा रही है। गाइस वो मम्मा ने मूंगफली दी थी इस लोग को तो। और गाइस एक इधर पेड़ पे चढ़ के खा रही है, तो दो तीन नीचे। और ये गिलहरियों का घर है। अरे पेड़ से उतर रही है इसमें। अरे मैं जूम कर दूँ वैसे ताकि सही से दिखे। अरे इसमें आपको पास जाके नहीं दिखा सकता है, डर जाएगी। देखो गाइस वो खाती है, पर 3x जूम से ज़्यादा होता ही नहीं है। देखो वो खा रही है। क्या कह रहे हो? जैसे और पक्षी लुप्त हो रहे हैं, जानवर लुप्त हो रहे हैं, जब ये भी लुप्त होने लगेंगे तब क्या होगा। आज तो देख रहे हैं हम लोग बहुत सी चीज़ ऐसी जो अब हम लोग नहीं देख पाते हैं। तो वो तो हमारी वजह से ही हो रहा है ना, इतना सारा पोल्यूशन, ना खाना मिलता है ना कुछ। जैसे कि कल्चर नीलकंठ भी तो वहाँ दिखती है अब। तो गाइस वो तीनों खा रहे हैं। मम्मा ये क्या चीज़ है? बताओ मम्मा ये क्या बना रही है? नहीं हाथ धो रहे हैं, अच्छा लग रहा है। मम्मा ये बड़ी बना रही है। ये बड़ी है दाल दाल बड़ी। वैस पालक पनीर, पालक पनीर। ये हमारा मिट्टू है। ये हमारा मिट्टू है जो गाइस मैंने आपको। पर तुम तो पालक पनीर बना रही थी ना। ओ ये तो बढ़िया है, ये तो वैसे बना लो। पालक पनीर तो आज खाने में बनाऊंगी। हाँ गाइस मैं कंटिन्यू करता हूँ अपना। वो मिन्नी के पास जा रहा है, इसको बहुत दुश्मनी है मिन्नी से। मिट्टू ने मिन्नी की नाक काट ली थी। बहुत मस्त सीन था, लेकिन उस टाइम वीडियो नहीं बना रहा था मैं। डर के नहीं बनाया करता। ये लास्ट बार है आप दिन की काम करता है। ये देखो गाइस बेचारा, मैं भी बहुत धीरे धीरे जा रहा हूँ। सॉरी फॉर गाइस, थोड़ा हिल रहा है, चल रहा हूँ ना मैं इसलिए। वो गाइस वो देखो मिनी के पास जा रहा है। हाँ मिनी देख भी नहीं रही है, लगता है काटने वाला है, काटने वाला है मिनी। मम्मा मिनी देख रही है उसको। ओके क्या चालू है भाई? मिनी क्या हुआ? मिनी देख रही है, बच्ची छोटी बच्ची देख रही है। मिनी कह रही है, मिनी ऐसे इशारे कह रही क्या हो रहा है। हैरी का तो कुछ अलग ही सीन चल रहा है। हैरी तो समझ रहा है कि खाना आ रहा है चढ़ते चढ़ते। ये अब यहाँ से ज़्यादा नहीं चढ़ेगा। मिनी देखने लग गई इसको फिर से। मुझे तो देखते जैक का क्या रिएक्शन है। वो तो देखो देख भी नहीं रहा है जैक। मुझे देखने ये उससे ऊपर नहीं चढ़ेगा। खेत वेत में ना चले जाना भाई तुम। एकदम पास से गाइस। डर लग रहा है, फोन का लेंस ना तोड़ दे कैमरा। जैक देखने लग गया इसको। जैक काट लेगा तुम्हें, नक्कू काट लेगा। अरे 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 क्या हुआ? बंदर आ गया क्या? जैक हमारी नक्कू काट लेगा वो। ऊपर चढ़ रहा है।
जल्दी आ गई मेरी यार, आंखें चौंधी आ रही हैं। अरे धूप की वजह से आंखें चौंधी आ रही हैं। मम्मा वो चढ़ गया बस। नहीं। हाँ। देखो पापा आ रहे हैं इसको पकड़ने के लिए, नहीं इसको पिंजरे में डालने के लिए, ये चढ़ जाए और ये मर ना जाए। ये देखो, रुको रुको, ये रहा मिट्टू, ये ऐसे कमरे में खोल दो, कमरे में खेलेगा राहुल, कमरे में। तौलिया अभी हम काट- जा रहे हैं नहाने ना, रुक जा देखने तो क्या करेगा। कमरे में खोल दो, खेलेगा। यहाँ पे वो इधर उधर उड़ नहीं पाता ना वो। देख लेना पंखा ना चल रहा हो। नहीं छोड़ रहा वो। मिट्टू यहाँ पे बैठ गया, अब यही से देखता रहे। मम्मा ये तो गाइस बाय बाय। मुकेश अंकल आ चुके हैं इंजेक्शन लगाने वाले। अब इंजेक्शन लगने वाला है। मुझे नहीं लगाना, नहीं मुझे नहीं लगवाना, नहीं। उसका इंजेक्शन लगने वाला है। इसी काम का नीचे लेकर आए, उधर लपेट लो। पीछे रहा। अरे धूप आ गई मम्मा, धूप। उधर कोई इंजेक्शन उठा मम्मा का फेस रिवील इज कंप्लीट। डॉली नहीं, डॉली ना ना, डॉली डॉली डॉली। या तो लगवा लूंगा, लगती रे। मैं संभलेगी नहीं। हाँ, लगा नहीं क्या? लग गया है, वैसे नहीं संभलेगी। रवि सुन, आ रहा तुमसे कह रहा हूँ। अभी रवि छोटा बच्चा, छोटा बच्चा, सही हो जाएगा मुझे। भाई छोड़ दो भाई। अले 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 छोटे से बच्चे हो तुम जब तो। अले अरे इनको क्या अंडा लग रहा है क्या मेरा कैमरा? अरे तुम कहाँ बीच में जुटे हो? क्या हुआ? अरे भैया तुम्हें भी रिकॉर्ड करना है। पापा क्या चल रहा है? इंजेक्शन लग रहा है। नहीं बच्चा आइडिया इन लोगों को कितना आइडिया है डेली लगाने का। देखिए ये देख सकते हो कि ये सब लोग एक ही जगह में बैठ चुके हैं और इसको खुजली और खांसी आ रही। इसको इंजेक्शन लगेंगे, अब डॉक्टर को दिखाएंगे। खांसी ये का ले आए तुम? हाँ बहुत बढ़िया, सुंदर चेहरा है, बहुत बढ़िया। ये डॉक्टर है, को दिखाएंगे इंजेक्शन। हेलो, उठ गए?
ये देखो गटर, ये लोग ना, ये वाला जो है हमेशा इसके पानी से नहाने से बहुत मजा आता है। यहाँ पे पाइप लीक होती है हमारी, उसमें भी नया हो, गटर में भी यही गिरा, तो लगता है उसको पानी से बहुत प्यार है। बाकी ये सब लोग सो रहे हैं। देखो सब सो गए, सब चिपक के सो रहे हैं एक दूसरे से। उसका गला दबा है। एक मैंने वीडियो देखा था, 2 पपी बैठे थे और ऐसे मोटे मोटे छोटे सड़क वाले, अब वो उसको काट रहा है। एक को पीछे से ऐसे मार दिया, वो मुड़ा और अपने भाई को जितना मारा, उसने सोचा कि किसी ने मुझे टच किया। हाँ, उसको ऐसे इंसान उसने ऐसे टच कर दिया, वो पीछे मुड़ के अपने भाई को मारने लग गया। हाँ, कि तुमने मुझे टच की, तो सुबह उठा के ला रहे हैं। चाय पी लो फ्रेंड्स, चाय पी लो फ्लैट। चाय लाया सबके लिए। क्या फिर सो गया। हमें लगा नहीं था एक ही कार पर में ये सब आ जाएंगे। मुझे भी नहीं लगा। डॉली है इसका नाम, इसका नाम डॉली है मैं गाइस। जा रही हूँ, आके लगवा देना सारे इंजेक्शन, ठीक है? और कल भी क्या देना, आके लगा जाए। इसको अब इंजेक्शन लगने वाले हैं। इनको तो लगा दिया है, लेकिन ये पकड़े गए। डॉली नाम है इसके, इसको इंजेक्शन लगेगा और इनको भी शायद तक रेबीज का लगेगा।